दोस्तों मैं निर्मल बाइक रिपेयर आपके सामने टीवीएस की एक्सेल सुपर हैवी ड्यूटी स्कूटी मेरे पास आई हुई है। दोस्तों उसकी सर्विस का जो पहला पार्ट था ये दूसरा पार्ट है। दोस्तों ये कितना डस्ट लगा हुआ था, बिल्कुल साफ क्लीन कर दिया मैंने, एयर फिल्टर वगैरह सब कुछ। आप देख सकते हैं बिल्कुल ही क्लियर, गाड़ी के वॉशिंग करके फर्स्ट क्लास, चैन वगैरह बिल्कुल साफ कर दी इसकी मैंने। और दोस्तों मेन चीज़ ये आपकी ये सेंसर की जाली होती है, ये बिल्कुल सुराख बंद पड़े हुए थे इसके। इसको मट्टी तरह से वॉश करा और इसके सारे सुराख खोल दिए। दोस्तों अगर ये सुराख बंद होंगे गाड़ी के अंदर पिकअप और एवरेज बहुत कम हो जाएगी। दोस्तों अगर सर्विस कराओ ना आप तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि सिलेंसर की जाली, कार्बोरेटर, फिल्टर, प्लग वगैरह बिल्कुल क्लीन कराएं, जिससे आपको दिक्कत ना आए और बढ़िया तरीके से चले। और दोस्तों सफाई का बहुत जरूर ध्यान रखें। अब मैं आपको इसकी सेटिंग के बारे में बताऊंगा, ये कैसे सेट की जाती है गाड़ी। दोस्तों पहले इसकी रेस थोड़ी तेज कर लीजिए। इसका साउंड इसलिए आ रहा है कि इसकी जाली मैंने निकाल रखी है बाहर। स्टार्ट करनी है और दोस्तों ये होता है इसका पूरा बंद कर दिया मैंने। एक, दो, जहाँ आपके एक्सीलेटर तेज हो जाए
दोस्तों गाड़ी यहाँ पर बिल्कुल सेट हो रही है आपकी, देखो एक्सीलेटर भी फुल सांस के साथ, ठीक है। आप देख सकते हैं साउंड कितना बढ़िया हो चुका है। दोस्तों इस चीज़ को ध्यान रखो, आप गाड़ी एकदम मस्त होएगी। बिल्कुल पिकअप ओके है इसका। और मुझे लाइक और शेयर कीजिए, मैं आपको अच्छी अच्छी वीडियो दिखा सकूँ। जय हिंद।